हेलो गाइस, मीनू की किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं सौंठ का गुड़ बनाने जा रही हूँ। मैंने इसको बनाने के लिए 4 पीसी गुड़ की ली है, 2 चम्मच सौंफ लिए हैं, 4 चम्मच सौंठ पाउडर लिया है। मैंने गुड़ पकलाने के लिए 2 चम्मच पानी डाला है। मैं इसमें गुड़ डालूंगी। अब हमारा गुड़ पिघल चुका है। अब एक उबाला आएगा तो हम इसमें सौंठ का पाउडर डाल देंगे, साथ ही सौंफ भी डाल देंगे। इसको ज़्यादा नहीं उबालना, नहीं तो ये बहुत ही टाइट बनेगा। अब हमारा गुड़ पिघल चुका है, एक उबाला आ चुका है। अब हम इसमें सौंठ पाउडर डाल देंगे। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इसमें सौंफ डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें नारियल भी डाल सकते हैं, मूंगफली की गरी भी डाल सकते हैं। मैंने सिंपल बनाया है इसको। इसके साथ जो गले में खारिश होती है या खांसी आती है, इसके साथ नहीं आती। आप सुबह शाम इसको खा सकते हैं। आप इसको प्लेट में डालकर ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद आप इसको लिफाफे में डालकर स्टोर भी कर सकते हैं। जब चाहें आप इसको खा सकते हैं। मैंने अब इसको प्लेट में डाल दिया है। आप इसको घर में ज़रूर बनाकर देखें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।